दोस्तों, अगर आपको बार बार खांसी हो जाती है या फिर सांस लेने में दिक्कत होती है तो इस समस्या को दूर करने के लिए एक छोटा सा घरेलू उपाय अपनाना है। आपको अरडूसे के पत्ते लेने हैं। अरडूसे को वासा भी बोलते हैं। बहुत से आसपास में खड़े रहते हैं वासा के पौधे। आपको 3 से 4 पत्ते लेके इसका रस निकालना है और रस निकाल के आप इसको शहद में मिलाकर सेवन कर सकते हैं, या फिर आप इसके पत्तों का काढ़ा बना के 15-15 ml की दिन में 4 बार मात्रा आप इसका सेवन कर सकते हैं। लगातार 4 से 5 दिन तक अगर आप इसका सेवन करते हैं तो आपकी सांस लेने में जो दिक्कत हो रही है या जो बार बार आपको खांसी आ रही है, चाहे सूखी खांसी हो चाहे कफ वाली खांसी हो, दोनों खांसियों में ये बहुत लाभदायक है। आप ये आजमा के जरूर देखिए, इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है। ऐसे ही और घरेलू नुस्खे पाने के लिए हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।